हेलो दोस्तों, नमस्कार। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी दोस्तों का। आज के समय में हर 5वें आदमी को देखने को मिलती है कि डॉक्टर साहब हमें सूखी खांसी हो गई है, और लगभग 15 दिन से है, 20 दिन से, और इवन 1 महीने से भी है। सारी दवाइयाँ आजमा ली है बट कोई दवाई काम नहीं कर रही। होम्योपैथिक, आयुर्वेदिक, काढ़े सब फेल हो गए। अब मोस्टली खांसी देखी जाती है कि किसी को पहले बलगम वाली खांसी थी, वो ईजिली ठीक हो गई। किसी को फीवर था, वो भी ईजिली ठीक हो गया। बट ड्राई कफ बनी हुई है, सूखी खांसी, सूखा दस्ता बना हुआ है गले के अंदर। स्क्रैचिंग हमेशा रखती है। किसी की प्रॉब्लम रात में बढ़ती है, किसी की दिन में रहती है, इवन किसी को रातों भर नींद भी नहीं आती। तो इस तरह की समस्याओं में आपको क्या करना है, अगर आपने सारी दवाइयाँ करनी हैं तो मेरी बताई हुई होम रेमेडी एक बार आप इस्तेमाल जरूर कीजिए। आपको डेफिनेटली इससे फ़ायदा लगेगा। सबसे पहले मैं यहाँ पे 2 चीज़ें आपको बताऊंगा, बहुत ही सिंपल है। जिनको खास करके सूखी खांसी है उनको कोई लंबी चौड़ी कहानी नहीं करनी है। आप वीडियो देखते हुए आप उसको कर सकते हैं। किचन में जाइए, वहाँ से आप बिल्कुल थोड़ी सी हल्दी ले लीजिए, आधे से आधा चम्मच हल्दी ले लीजिए, और उस हल्दी को डायरेक्टली आप ऐसे मुँह के अंदर डाल लीजिए। उसको चबाना वगैरह नहीं, जैसे हम टॉफ़ी चूस के खाते हैं, उसको एक साइड में रख लीजिए। तो आप थोड़ा थोड़ा करके उसको चूसते रहिए। जो पाउडर है हल्दी का, उसको आप थोड़ा थोड़ा करके अंदर करते रहिए। उससे क्या होगा, हमारे गले के अंदर जो जो प्रॉब्लम्स हैं, जो जो इन्फेक्शन है, वो उससे बहुत ही स्पीड से ठीक होगा। क्योंकि गले के अंदर जो इन्फेक्शन रुका हुआ है उसकी वजह से बार बार ड्राई कफ बढ़ता है। अब ये कैसे काम करती है? हल्दी एक बहुत ही विशेष एंटीबायोटिक का काम करती है। आपने बहुत जगह सुना हो। इसके अंदर एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी भी होती है। अगर गले के अंदर थोड़ी बहुत सूजन आ गई है, इवन आफ्टर फीवर की सूजन है, तो ये उसको भी ठीक करेगी। एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी इसके अंदर है, मतलब ये एंटी वायरस भी है और एंटी बैक्टीरियल भी है। जो छोटे छोटे ऑर्गेनिज्म हमारी बॉडी में रुक जाते हैं, वही इन्फेक्शन बार बार क्रिएट करते हैं, तो ये उसको सबको ठीक करने की क्षमता रखती है। तो जितनी देर आपसे मुंह के अंदर वो हल्दी रखी जाए, थोड़ी सी हल्दी लेनी है, इवन 3 मिनट, 4 मिनट, 5 मिनट आप उसको पीते रहिए, रोकना नहीं है। इसके बाद आप गुनगुना पानी लीजिए और आप पूरा एक बार में उसको पी लीजिए। ये प्रक्रिया आपको केवल 3 दिन करनी है, 3 दिन से ज़्यादा नहीं करनी है। दिन में केवल एक ही बार इस्तेमाल करनी है। हल्दी के ज़्यादा प्रयोग से आपको और भी समस्याएं हो सकती हैं गर्मी वाले मौसम में, इसलिए आपको केवल 3 दिन ही करनी है। अगर आपको पहले दिन ही या थोड़ी देर में ही फ़ायदा लग जाता है, फिर आपको नहीं करनी नेक्स्ट। सपोज़ कीजिए काफ़ी बहुत लंबे समय से आपको बनी आ रही थी ये वाली प्रॉब्लम, और आपने अभी इंस्टेंटली उसको किया और आपको अभी आराम मिल गया, तो फिर अगली बार आपको नहीं करनी। जिनको जॉन्डिस की प्रॉब्लम है, पीलिया रहता है, उनको भी ये वाली प्रक्रिया नहीं लेनी, हल्दी वाली प्रक्रिया नहीं। तो इस तरीके से आप इसको कीजिए। अब रहता है जिनको कफ रह रहा है, मतलब खांसी रह रही है, थोड़ी थोड़ी बलगम वाली खांसी रह रही है, तो उनको 2-3 सी चीज़ें लेनी है। एक तो अदरक का उनको थोड़ा सा रस लेना है। जैसे 1 चम्मच अदरक का रस ले लीजिए, 1 चम्मच आप थोड़ा सा शहद ले लीजिए, और बहुत कम मात्रा में उसमें हल्दी डाल लीजिए। इन तीनों को एक जगह मिलाकर थोड़ा सा गुनगुना पानी डाल के सुबह शाम आप इसका सेवन कीजिए। इसको भी आप 3 बार कीजिए, जैसे 3 दिन कीजिए। जैसे दिन में पर डे आपको एक ही बार इसको इस्तेमाल करना है। तो सूखी खांसी में केवल आप सूखी हल्दी ले लीजिए, कोई इससे इशू नहीं है। और जिनको गीली खांसी रह रही है, रैटलिन कफ वाली है कि हमें डॉक्टर साहब थोड़ा बलगम आता है, तो उसमें आप इस तरीके से कर सकते हैं। दूसरी वाली चीज़ मैंने आपको बताई है।